हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय व्लॉग। मेरा नाम है हेमंत और अभी हम निकल रहे हैं पटना से मनाली के लिए। और ये हमारे गुमा जी जो हमारे साथ सफर करेंगे। ठीक है, गुमा जी हाय कर दो। ठीक है, और ये हमारी हो चुकी है पैकिंग सारी और बस हम रेडी है। ठीक, बाकी आगे देखो।